हाय गाइस, वेलकम बैक। तो आज मैं आपको ऐसे 4 साउंड इफेक्ट्स बताऊंगी जो आपकी वीडियो को बहुत ज्यादा प्रोफेशनल और अट्रैक्टिव बना सकती है। नंबर 1, ये वाला साउंड इफेक्ट। फर्स्ट में गाइस, अगर वीडियो के स्टार्टिंग के 3 सेकंड्स में आप ये वाला साउंड इफेक्ट लगाएंगे तो आपका हुक और भी स्ट्रॉन्ग लगेगा। अगर आपकी वीडियोस में आप भी कैप्शंस यूज करते हो तो आप ये वाला साउंड इफेक्ट यूज कर देना, तो आपका वीडियो और भी ज्यादा प्रोफेशनल लगेगा। अगर आपके वीडियो में भी बहुत सारे कैमरा एंगल और विजुअल्स होते हैं तो ये वाला साउंड इफेक्ट यूज करके देखना, बहुत ही ज्यादा अच्छी लगेगी वीडियो। अगर आपकी वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसे आप हाईलाइट करना चाहते हो, देन यूज दिस साउंड इफेक्ट, इट विल चेंज द गेम ऑफ योर वीडियो।